शीशे बंद कर दे। कहाँ से शीशे बंद बटन ही नहीं है यार। तो बस स्कूल से जो है ना अभी गैस स्टेशन पहुंचते हैं, उधर से जो है ना हमने गाड़ी धुलवानी है, अंदर से भी बाहर से भी। अभी तो शुक्र है सुबह सुबह का टाइम है ना, तो कोई भी नहीं है भाई। मैं तो कहता हूँ यार क्या पैसे जाया करने हैं, इससे ही कहते हैं पानी मार दे भाईजान गाड़ी पे पानी मार दे। नहीं मार दो यार। ओए मारेगा बाबे, सनरूफ खुला है, पानी अंदर जाएगा सारा। ना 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 बाबे, अंकल नहीं, ओए सनरूफ खुला है, ओए सनरूफ खुला है बाबे, सनरूफ खुला है। ना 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 ओए आराम ना ले, शुगर लगा रहे थे यार। ओए बाबे पागल हो गया यार तू। अच्छा खासा पानी आया अंदर भाई, क्या कर रहे हैं बाबे, पागल हो गए। वाइपर चला भाई, अब पानी तेरे फोन के ऊपर भी गिर गया। अच्छा खासा तुझको कब से इशारे कर रहा हूँ कि यार ऊपर सनरूफ खुला है। वो आगे से कहता है क्या याद करेंगे बच्चे, ला देंगे पानी।